हेलो माय डियर व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे कि हिकअप वर्ड का क्या मीनिंग होता है। हिकअप का मतलब होता है हिचकी आना। लेट्स सी सेंटेंस रिलेटेड टू दिस वर्ड। शी इज़ गेटिंग हिकअप्स, यानी उसे हिचकी आ रही है। तो हिचकी को हम बोलते हैं इंग्लिश में हिकअप। हिकअप मतलब होता है हिचकी आना। अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, ताकि न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।